वेलकम गाइज, आप देख रहे हैं व्हीकल्स 2.0। चलो मैं आज आपको बताता हूँ 5 ऐसी स्ट्रीट लीगल मोटो जीपी बाइक्स जिनको आप डेली लाइफ में यूज कर सकते हो। नंबर 5 पे है एप्रिलिया RS V4 विद एक शोरूम प्राइस एट 25 लाख रुपीज। और पे है हमारी नीली परी यामाहा YZF R1 विद एक शोरूम प्राइस एट 28 लाख रुपीज। नंबर 3 पे है जो आंखों से करते हैं वार डुकाटी पैनिगले 1199 यार विद एक शोरूम प्राइस एट 39 लाख रुपीज। नंबर 2 पे है रोनेक्स 500 विद एक शोरूम प्राइस 81 लाख रुपीज। तो देखो यार, तुम्हारा बाइक किसी की कसम वसम नहीं देता, फिर भी चैनल को कर लो सब्सक्राइब। जो नंबर 1 पे जो बाइक है होंडा RS 230 VS विद एक शोरूम प्राइस 1.35 करोड़।